देखिए ये दो कलर वेरिएंट में हम आपको दोनों मोबाइल को दिखा रहे हैं। एक रिच ग्रे कलर का है और एक रिच ग्रीन कलर का है। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपको कौन सा कलर पसंद है दोस्तों। और इसका वेट 196 ग्राम है। तो चलिए दोस्तों, अब एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर कर दें दोस्तों। चलिए, गुड बाय।